हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम मोहित और आज आप देख रहे हैं मोहित एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम ये स्पीकर है फ्रेंड्स, इसे रिपेयर करने वाले। तो फ्रेंड्स, ये इसमें साउंड की प्रॉब्लम है और कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो फ्रेंड्स, इसे आज हम इसके बारे में सारी जानकारी देंगे। तो फ्रेंड्स, चैनल में बने रहिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए। फ्रेंड्स, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, इसमें सबसे पहले पिन लगाते हैं और देखते हैं ये इसमें रेड कलर का बल्ब जल रहा है नहीं। ये तो रेड कलर का बल्ब जल रहा है फ्रेंड्स। ये रिचार्जेबल है फ्रेंड्स स्पीकर और ब्लूटूथ है फ्रेंड्स। आइए इसे देखते हैं। तो फ्रेंड्स, देखिए इसकी आवाज़ कुछ सही नहीं है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ एक बार साउंड सुनवा के, फिर इसे बाद में खोल के देखेंगे कि इसमें क्या कमी है। तो फ्रेंड्स, मैंने इतने दिन से वीडियो नहीं बनाई थी, उसका कुछ रीज़न था फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, प्लीज़ हमारे चैनल को सपोर्ट कर दीजिए जिसका कि हम आगे बढ़ें और जल्दी जल्दी गिव अवेज रखें। तो फ्रेंड्स, हमारे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बन के सब्सक्राइब करवा दीजिए फ्रेंड्स। और ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैंने इस पिन को हटा लिया, रिमूव कर दिया है। अब हम फ्रेंड्स, ये निकल जाता है, यानी कि ये गत्ते का बना हुआ होता है, जो बोर्ड होता है MDF उसका बना हुआ होता है। तो फ्रेंड्स, ये इजीली निकल जाएगा। एक पतली नोकदार कोई चीज़ लेंगे और आसानी से इसे हटा देंगे। और इस प्रकार फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं मैंने हटा दिया है। अब फ्रेंड्स, इसमें यही प्रॉब्लम लग रही है मुझे, ये जो साउंड है इसका स्पीकर यही बेकार है फ्रेंड्स। इसे रिप्लेस कर देंगे हम। तो हम अपने स्क्रूज को खोल लेते हैं अपनी स्क्रू ड्राइवर की सहायता से और फिर इसे रिफ्रेश करके देखते हैं कि हमारी क्वालिटी में, साउंड की जो क्वालिटी थी उसमें कुछ चेंजेस आए या नहीं। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे और भी वीडियो जाकर देखना चाहते हैं तो फ्रेंड्स, हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए। हमने काफ़ी अच्छी वीडियो एंड एक्सपेरिमेंट करे हैं। तो फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक वीडियो देखिए और वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक कर दीजिए। इस प्रकार फ्रेंड्स, ये हमारा बिल्कुल बेकार है। ये हमारा हो सके तो मैं रिपेयर कर सकता हूँ इसे, इसका ला के सामान फ्रेंड्स। अभी मैं दूसरा लगाऊंगा फ्रेंड्स। ये 5 ओम और मैं 5 वाट और 2 ओम का रहता है फ्रेंड्स। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये न्यू लाया था मैं। ये आपको 100 रुपये का मिल जाएगा और 100 या 90 रुपये का मिल जाएगा फ्रेंड्स से। तो ये रिसोल्डर कर देते वायर। अब इसकी सोल्डिंग कर देंगे इस पर फ्रेंड्स। इसमें प्लस प्लस और माइनस माइनस का ध्यान दीजिए। अगर आप इस चीज़ का ध्यान नहीं देते फ्रेंड्स, आपकी जो साउंड क्वालिटी है वो बिल्कुल क्लियर नहीं आएगी इसकी। और मैं आपको इसका साउंड चेक करवा के दिखाऊंगा फ्रेंड्स। ये काफ़ी अच्छा साउंड निकालता है। और फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी टॉपिक पर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो फ्रेंड्स हमें कमेंट करिए और फ्रेंड्स मैं आपको उस टॉपिक पर वीडियो बनाऊंगा जिस टॉपिक पर आपको होगा। तो फ्रेंड्स चलिए, आइए अब इसके स्क्रूज कर लेते हैं। और हमने ये अपने स्पीकर को लगा दिया है। अब इस टाइप से फ्रेंड्स हम इसमें ये स्क्रूज अपने कस लेंगे फ्रेंड्स। मैं वीडियो फास्ट फॉरवर्ड नहीं बनाता हूँ फ्रेंड्स, और वीडियो मेरी भी छोटी वीडियो रहती है। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स, हमने ये अपने सारे स्क्रू कस लिए, देख लीजिए आप। और अब हम फ्रेंड्स इसे लगाएंगे और इसका साउंड चेक कराएंगे आपको। तो फ्रेंड्स प्लीज़ वेट करिए, अभी वीडियो को मत जाइए, मेरा पूरी वीडियो देखें। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, ये इस टाइप से फ्रेंड्स हम इसका ब्लूटूथ का वो आ जाता है सर्च में, थोड़ी देर टाइम लगता है फ्रेंड्स। ये आ गया, अभी हम क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, ये पेयर हो जाएगा इस पर। तो इस टाइप से फ्रेंड्स ये पेयर हो गया। और अब फ्रेंड्स आइए हम साउंड चेक कर सुनवाते हैं आपको। फ्रेंड्स, थोड़ी हमारी नेटवर्क प्रॉब्लम है, स्लो नेट चल रहा है फ्रेंड्स इसमें। ये देखिए फ्रेंड्स,
देखिए कितनी क्लीन आवाज़ निकाल रहा है, यानी कि साउंड क्वालिटी इसकी बहुत ही अच्छी है फ्रेंड। वास्ते जान भी दूं, मैं गवाह माँ भी दूं, किस्मतों का लिखा मोड़ दूं। जानू तुमको बस मैं अपना मानूं माहिया। देखिए फ्रेंड्स इसकी साउंड क्वालिटी कितनी फ़र्क आई है, यानी कितना इम्प्रूव हुआ है फ्रेंड्स इस साउंड क्वालिटी में, यानी कि काफ़ी अच्छा बदलाव हुआ है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए, और फ्रेंड्स नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो फ्रेंड्स सब